हाँ भैया बताओ फैज, बहुत दिन बाद से मिल रहे हैं अब। आज तो अपनी गाड़ी कितनी भगाओगे? ये जाती है 165। हाँ आज 165 चलेगी बस हो गया। भगा पाओगे इतनी? आज मिले बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा साल। अबे बाबा अगर 190 जाए हम 190 भगाएं। अरे 250 जाए, 250 भगा सकते, वो तो भगा ही लेंगे, लेकिन जाएगी कि नहीं जाएगी? बहुत खराब आ रहे हैं। यार रेस करोगे? रेस स्पीड देखना, गड्ढा है। तो देखो खत्म हो जाएगा, खर्चा हो जाएगा, बोल दो चल चला के। उससे मेरी बहुत और बनती है। पान ले जाने वाला गाड़ी चलाता है, गाड़ी ऐसी वैसी नहीं चलाना, मेरे कब्रिस्तान पहुँचोगे। तो व्हाट्स अप गाइस, दिस इज हियर एंड वेलकम बैक टू द चैनल। तो भाई अभी भी जस्ट पानी बरसा है एंड हम लोग बस एक छोटी सी राइड के लिए निकले हैं कि थोड़ा सा गेड़ी मार लेंगे एंड एक अच्छा सा वीडियो आपके लिए तैयार कर सकते हैं। तो अभी आज पहले का एक जो कैमरा था वो नाइस का, तो उसको मैंने सही करा लिया एंड मेरे पीछे ये भी लगा हुआ है, सेटअप कर लिया है एंड अब देखते हैं कुछ शॉट्स लेंगे, अच्छे आएंगे तो आप ज़रूर देखोगे उसको एंड बताना यार कि कैसा लगा शॉट। थोड़ा अलग तरीके से वो वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे, मतलब बहुत सारे एंगल से वीडियो लेंगे तो थोड़ा अट्रैक्टिव बनेगा वीडियो एंड आपको भी अच्छा लगेगा एंड मुझे भी अच्छा लगेगा। और तो अभी मेरा आगे आएगा हाईवे, तो एंड आगे हाईवे चलते हैं तो देखते हैं कैसा रिकॉर्ड हो रहा है, कैसा रिकॉर्ड कर रहा है कैमरा। अभी मैंने थोड़ा टेस्ट किया था, ठीक ठाक रिकॉर्ड कर रहा है एंड अब देखते हैं बाहर की सनलाइट में एंड बादल बहुत प्यारे लग रहे हैं यार ऊपर। तो अभी देखते हैं ऊपर कैसा मौसम है हाईवे में, तो आप सीधे आपसे वहीं मिलते हैं। बाय बाय भाई साहब, क्या वेदर हो रहा है ना यार। हाईवे आ चुके हैं एंड देखते हैं कैमरे को ऑन करते हैं एंड एंगल सेट करते हैं। ओहो हो भाई कितना सुंदर लग रहा है यार। अभी जस्ट बारिश हुई थी एंड हम लोग निकल आए। आ जाओ भाई, चलो आओ। लग गए Yeah, blue jeans, Air Ones, and a white tee. 06 hanging out the window like E. High feet on one, off a bottle might be my tree. Smoking Agent Orange, high C. Back with me in morning, according to my mom. Don't see no chasing real mobs. I was in the lab, only hoping that my भाई job. साहब बड़े गड्ढे होते हैं यार सर्विस रोड में कसम से। देखो यार पता नहीं आज इन लोगों को क्या हो गया, ये भगा ही नहीं रहे गाड़ी। तुम लोग पता नहीं क्या होगा, गाड़ी ही भगा रहे हो आज तुम लोग। व्हाट अ ट्रैक, बहुत दिन बाद ऐसा ट्रैक करा यार। थोड़ा जोश नहीं आ रहा है, नहीं तो बहुत ज़्यादा मज़ा आती भाई एंड थोड़ा सेफ्टी की सारी चलाएंगे। हो मतलब एक कोई भगाया तो थोड़ा सा जोश आता है। पागल हो गए पागल हो गए पागल हो गए पागल हो गए। Stay at, turn upside down, let her twerk on the wall. Took her to the bathroom and did work in the stall.
BART train to a tour bus. Still the same game except I'm pulling more sluts, more butts, more bucks, never giving more fucks. Did it my way, I'm never taking shortcuts. Raised in a town like fool, who put you up on, huh? E40 Mac Dre's who I grew up on. I've been selling game, got you if you need a cue up on. You can check my resume, see every beat I throw up on. Smoking on grapes, rolling up swishers, no papes. Back of the ghost clothes drapes, I'm a boss tycoon. Girls in the crowd all swoon. Super high, I'm off to the moon. And I vanish with your girl, then I take her to my room. हम लोग को यार थोड़ा लेट हो गया, रात भी हो गई, तो कुछ अच्छे से कैप्चर नहीं हो पाएगा, तो हम लोग फिर वापस जा रहे हैं। एंड क्रॉसिंग पड़ी थी यहाँ पे, चाहे से छोटा सा ब्लॉग होगा एंड एंजॉय करना यार। कि हम लोग थोड़ा लेट हो गए क्योंकि नाम कुछ काम था एंड उसके बिना नहीं निकल सकते थे हम लोग, तो वापस जा रहे घर। एंड देखते हैं कुछ अच्छे रास्ते में जो कैप्चर होता है हम करते हैं, थोड़ा सा थ्रिल करेंगे एंड आपको भी मज़ा देंगे यार, क्योंकि व्लॉग थोड़ा सुना जा रहा है। चौथा गियर फंस गया था। बाइक के ऊपर मैं बैठा हूँ तो अपनी पूरी परछाई देख रहा हूँ रोड पे। एंड भाई क्या सेक्सी सी लग रही थी। तो चलो ब्लॉग को एंड करते हैं। ब्लॉग अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, बताओ कैसा लगा। एंड मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट ब्लॉग में। एंड अगर थोड़ा अच्छा लगा हो हाइपर राइडिंग तो बताना। एंड चलो फिर बाय बाय, टेक केयर एंड राइड सेफ, बी सेफ।